हाय फ्रेंड्स, मैं श्री टेक चैनल का होस्ट श्रीकांत। आज हम करने जा रहे हैं Redmi Mi A1 का अनबॉक्सिंग। तो आइए चलिए करते हैं Mi A1 का अनबॉक्सिंग। बॉक्स के अंदर एक प्यारा सा सिल्वर गोल्ड का एक शाइनिंग गोल्ड हैंडसेट है। इसको हम थोड़ा साइड में रखते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या है। पैकिंग काफ़ी अच्छी है इसकी। और सिम इजेक्टर टूल, और इसको ओपन करते हैं। इसके अंदर जो है यूजर मैनुअल गाइड साइड में रखते हैं। सेम थिंग, एक चार्जर प्लस डेटा केबल। आइए इस चार्जर की कैपेसिटी देखते हैं। काफ़ी अच्छा चार्जर है, बट फास्ट चार्जिंग नहीं है, नॉर्मल सा चार्जर है ये। देखिए हैंडसेट को ओपन करते हैं हम। काफ़ी अच्छा व्यू है इसका। आगे कैमरा बट नॉट फ्लैश, पीछे डबल कैमरा DSLR विथ फ्लैश, फिंगरप्रिंट। और सबसे अच्छी बात इसके साथ जो है गूगल वन है, जो कि MI में आपको लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिलेगा। और इसके साथ प्लस इसमें आई ब्लास्टर है, जैसे कि आप किसी भी एम्प्लॉयज़ को जो है रिमोटली चला सकते हैं। देखते हैं सेटिंग में देखते हैं इसके क्या है। ऑलरेडी इसके अंदर जो है नोगट इंस्टॉल्ड है। एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच लेवल 1 अगस्त 2017। ये Mi A1 जो है ये 332 का वेरिएंट है, सॉरी 464 का वेरिएंट है ये। ओके, आप सब देख लिए हैं। तो अब हम वीडियो जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, श्री टेक चैनल को, एंड लाइक और शेयर करिए। ओके, बाय फ्रेंड्स।